चलिए दोस्तों, आज हम 12 वोल्ट का ब्लैक एंड डेकर कंपनी का कार वैक्यूम क्लीनर का अनबॉक्सिंग करके दिखाएंगे। देखिए, दोनों तरफ वैक्यूम क्लीनर ही का फोटो छपा हुआ है और एक तरफ कुछ दिया हुआ है जिसमें 2 साल का गारंटी है और इसका कीमत है 2295 रुपया, लेकिन लिया है 1599 रुपया। तो चलिए इसको अनबॉक्सिंग करके देखते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संतोष कुमार और आप देख रहे हैं एसेंटोल। अगर आप मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ कर लीजिएगा और बेल का आइकॉन भी दबा दीजिएगा। देखिए, प्लास्टिक के अंदर भी भरा हुआ है। इसमें और क्या है देख लेते हैं। बस एक मैनुअल बुक दिया हुआ है, हर एक भाषा में है और ये वाला गारंटी कार्ड है और एक मेनू दिया हुआ है। ये हम अमेज़न से मंगाए हैं। अगर आप मंगाना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाके मंगा सकते हैं। देखिए, इस तरह है और पूरा बॉडी प्लास्टिक का बना हुआ है। ग्रे और ऑरेंज कलर में दिया हुआ है इसका, और हैंडल भी है पकड़ने के लिए। अच्छा, पकड़ने में अच्छा लगता है। ये वाला स्विच है ऑन ऑफ के लिए और ये बटन दिया हुआ है खोलने के लिए, ताकि डस्ट बाहर आप फेंक सकते हैं। इसका तार 5 मीटर लंबा है और इसको रेगुलर आप 30 मिनट तक चला सकते हैं। देखिए, और ये कार का लाइटर सॉकेट में डालने के लिए दिया हुआ है। देखिए, इसमें 2 पिट दिया हुआ है, 2 फिल्टर इसमें लगा के आपको डस्ट को अंदर खींचेगा। देखिए, ये प्लास्टिक का ब्रश दिया हुआ है। चलिए सेट करके देखते हैं किस तरह होता है। देखिए, इस तरह लगाइएगा, आसानी से लग जाएगा। दूसरा भी लगा के देख लेते हैं। देखिए, ये वहाँ के लिए जहाँ हाथ ना जाता हो, सीट के किनारे किनारे वहाँ का डस्ट ले आएगा। देखिए, सीट में कितना डस्ट है, ये सारा साफ हो जाएगा। सॉकेट को आप कार का लाइटर सॉकेट में डालिए। देखिए, यहाँ से ऑन होगा, ये सारा डस्ट खींच लेगा, अंदर की ओर खींच लेगा। देखिए कितना आसानी से खींच रहा है। आप रेगुलर इसको 30 मिनट तक चला सकते हैं। देखिए, बहुत अच्छा साफ हो रहा है, जरा सा भी नहीं छोड़ेगा। और एक चीज़, इसमें अगर हल्का पानी भी है तो वो भी खींच लेगा अंदर तरफ। पानी से कोई दिक्कत भी नहीं होगा। देखिए, पूरी तरह साफ हो गया। देखिए, यहाँ वाला भी निकाल लेगा। देखिए, अच्छा से साफ कर रहा है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। देखिए, यहाँ भी साफ हो गया।
देखिए तार इतना लंबा है कि आगे से सॉकेट में लगाने के बाद डिक्की तक पहुंच जाता है। देखिए डिक्की में भी गंदा है, इसमें दूसरा वाला ब्रश वाला लगा के साफ हो जाएगा। आसानी से खींच लेता है। देखिए पूरे अच्छी तरह से साफ हो जा रहा है। मेट में जितना गिरा हुआ है सब अच्छी तरह से साफ कर लेगा। और अगर आप इस तरह का मेट अगर लगाए हैं गाड़ी में तो वहाँ से निकालने में दिक्कत होता है। तो देखिए इसमें भी पूरी आसानी से एकदम खींच ले रहा है अपने तरफ। देख लीजिए एक भी कचरा नहीं रहने दिया। देखिए खोल के दिखाते हैं अभी कितना कचरा है इसमें। देखिए देखिए कितना कचरा है। अभी दिखाते हैं बाहर में निकाल के। देखिए इतना धूल सब खींच लिया।